So it measures the change in the profitability of a project caused by the changes in the cash inflows. If there is any parameter that minimally affects the cash inflow anywhere in the project where the minimum effect could change the overall profitability of the project. If any factor, if there is any that factor that leads to the change in the profit, the project is considered sensitive in such case. So we are going to do the sensitivity analysis in the project. It means the project is more sensitive to that factor, or we can say that the project is risky. So this sensitivity of the project is checked by observing the response of any measure of the profitability. So these are the responses of the measures of the profitability, which are the NPV and is called as the net present value, as the difference of the cash inflows and the cash outflows in a project. Then it is DSCR. This is debt service coverage ratio. It is the amount of the cash inflows which are then used to repay any debt obligations. For example, if you have any loan on the assets, if you have taken any loan on anything into the project, then the amount of the money that you will use to repay your loan is called, is what is referred to as the debt service coverage ratio. Then the measure for ascertaining, assessing the project risk analysis is the break-even point. And that is the BEP technique that we already did in the last class. These pertains to the changes in the critical factors. So these are the three measures. If there is any change in the cash inflows, the sensitivity is then checked by the three type of measures into the sensitivity analysis, that is the NPV, DSCR, and BEP. NPV, I hope you have heard it from the mutual funds also. If you are investing the money into the market, into the various share, if you are the shareholders of the company and you are buying their units, then the present value or the current value of any share for the number of units depends upon the NPV value, the net present value of the share. And so this is ascertained by going through a question. It is ascertained in form of the questions, and these questions are where they ask you if what will happen to the net present value if the demand for the product drops down. Of course, if जैसे मार्केट के अंदर कोविड के कारण देयर इज एन सडनली द डिमांड फॉर द प्रोडक्ट्स और द ईटिंग फूड मटेरियल्स वो इंक्रीज हो गए. सो वी हैड सीन इन द अदर कंट्रीज की अपार्ट फ्रॉम इंडिया बाहर के कंट्रीज में यू ऑल नो दे यूज्ड पेपर रोल्स फॉर द टॉयलेट्स. सो वहाँ पे एकदम से डिमांड इंक्रीज हो गई थी तो सडनली लोगों ने रश क्रिएट करा दुकानों पर एंड everyone was buying the grocery or the paper rolls. So NPV value for the share of that company ki jis product ki demand zyada ho rahi hai market mein wo us time pe ekdam shoot kar gayi hogi. So agar product ka demand market ke andar drop kar raha hai uska effect seedha NPV value pe jata hai uski. Agar if there is no demand in the product demand of the product in the market, then the NPV value of the that product is low. And then what happens to the net present value if the economic life of the product reduces? You don't know how much life your project is going to hold into the market. Theek hai, ek naya restaurant khulta hai, chalta hai, and then it is not producing the food or it is not making the food variation nahi leke aa raha hai. Jaise there is a car market in the company. Suzuki has been there in the market for more than 10 years now. So they were bringing in the variation in the models, variation in size can there change, then there are changes in the aesthetic looks of the car. Har saal wo naya model nikal rahe hain. So if there is a variation, the customer need would only depend upon the variation. Customer
वो सेटिस्फाई करना, उस एंड प्रोडक्ट को यूज करना, वो सारी उसकी नीड एंड उसकी चॉइसेस के ऊपर डिपेंड करता है. सो इफ देयर इज अ वेरिएशन इन द प्रोडक्ट देन वी कैन से दैट एनपीवी उसका ज्यादा होएगा, क्योंकि अगर वो प्रोडक्ट मार्केट के अंदर ज्यादा देर टिकेगा ही नहीं, अगर 1 साल चलेगा, 1 साल चलने के बाद उसकी डिमांड भी कम होएगी और उसकी इकोनॉमिक लाइफ जो प्रॉफिट वो वापस लेके आएगा, जितनी ज्यादा डिमांड उतना ज्यादा प्रॉफिट. सो डिमांड इज द डिटर्मिनेशन ऑफ द प्रॉफिटेबिलिटी फॉर अ कंपनी. सो इफ देर इज नो डिमांड फॉर द प्रोडक्ट देन द प्रोडक्ट इज नॉट ब्रिंगिंग इन बैक द प्रॉफिट्स टू द ऑर्गेनाइजेशन. सो ये सारे फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे टू द नेट प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द प्रोडक्ट. एंड सो लास्ट इज व्हाट हैपेंस टू द दिस DSCR, द डेट सर्विस कवरेज रेशियो. एंड इफ दे आर नो कैश इनफ्लोज फॉर अ स्पेसिफिक प्रोडक्ट देन द कंपनी और ऑर्गेनाइजेशन वुड नॉट बी एबल टू पे देयर डेट ऑब्लिगेशंस, राइट. सो दिस DSCR विल अफेक्ट इफ द सेलिंग प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट फॉल्स डाउन, राइट. सो इफ यू आर सेलिंग द प्रोडक्ट फॉर ₹20 एंड द डिमांड फॉर द प्रोडक्ट डिक्रीज्ड, तो कंपटीशन को एक एज देने के लिए आप उसका सेलिंग प्राइस भी कम करोगे ताकि आपका प्रोडक्ट बिकेगा. अगर आप सेलिंग प्राइस को ही कम कर दोगे तो आप अपने डेट ऑब्लिगेशंस या उसके ऊपर जो प्रोडक्ट के ऊपर आपने लोन लिया हुआ है उसको कैसे रीपे करोगे. तो मतलब ये जितनी भी मार्केट के अंदर वेरिएशंस आएंगी रिलेटेड टू द प्रोडक्ट, वो सारे एक प्रोडक्ट को सेंसिटिव बना देती हैं टू रन योर प्रोडक्ट प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट सक्सेसफुली इनटू द मार्केट. सो दिस विल चेंज द वैल्यूज ऑफ एनपीवी, DSCR एंड बीईपी. सो वी कैन say that net present value is the difference of the present value of the cash inflows and the present value of the cash outflows. Outflow है कि कितना आपने पैसा खर्चा उस पे, total cost, fixed cost, variable cost. Cash inflows है कि जब आप product को बेच रहे हो वहां से आप कितना profit और बाकी के खर्चे अपने पूरे कर रहे हो. Debt service coverage ratio of the firm is the available cash inflow to pay the debt obligation such as the repayment of loan. Then we have an illustration here where we have to calculate or sensitivity analysis करना है एक कंपनी पे जो प्रोड्यूस करना चाहती है 3 लाख बल्ब्स पर एनम, जिसका सेल्स रेवेन्यू पर एनम एनम इज 1 करोड़ एंड 50 लाख रुपीज, द फिक्स कॉस्ट इज 35 लाख रुपीज, वेरिएबल कॉस्ट इज 66 लाख रुपीज. एंड इट देन आस्क्स यू द सर्टेन क्वेश्चंस ऑन व्हिच इट सेज इफ द एस सेलिंग प्राइस पर यूनिट इज ₹40, अगर उसको हम ₹40 कर दें सेलिंग प्राइस को, तो उसका बी पे पे इफेक्ट क्या आएगा, ब्रेक इवन पॉइंट पे इफेक्ट क्या आएगा. सेकंड, अगर उसका फिक्स कॉस्ट हम इंक्रीज कर दें ₹35 लाख से ₹40 लाख पे, तो उसका फिर ब्रेक इवन पॉइंट पे क्या इफेक्ट आएगा. देन अगर उसका हम वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज कर दें बाय 10%, अभी कितना था 66 लाख, अगर उसको मैं 10% के साथ इंक्रीज कर दूं तो उसका बीई पे क्या इफेक्ट आएगा. मतलब ये जो हमने 3 फैक्टर्स यहाँ पे कंसिडर करे हैं, दीज 3 फैक्टर्स आर द वेरिएशंस फ्रॉम द मार्केट. सो वी हैव टू टेक कंसिडर ईच फैक्टर, ईच सच फैक्टर, एज द सेलिंग प्राइस इज रिड्यूस्ड, एज द फिक्स कॉस्ट इज इंक्रीज, एज द वेरिएबल कॉस्ट इज इंक्रीज by 10%. So we have to see how sensitive the projects comes out to be. So the sensitivity factor or the sensitivity analysis measurer जो हम यहाँ पे use कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं break even point. So break even point का आपको technique पता था. These are the formulas for the break even point where the break even point in terms of the number of units is found out by the ratio of fixed cost over the contribution per unit. And the contribution per unit is the selling price per unit minus the variable cost per unit. And then BEP in terms of rupees अगर find out करते हैं तो इस ratio को selling price per unit के साथ आप multiply भी करते हो. Then over here in the illustration, if you have to find out the BEP
फॉर ऑल ऑफ दीज वैल्यूज, देन ये हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, कैसे एक एक जो फैक्टर है जो मेजर पीईपी के ऊपर किस तरह से ये फैक्टर्स अफेक्ट कर रहे हैं इस मेजरर को, ठीक है, सेंसिटिविटी एनालिसिस के अंदर जो ये मेजरर है पीईपी, ये फैक्टर्स कैसे अफेक्ट कर रहे हैं। ओवर हियर नाउ द गिवन वैल्यू फॉर द फिक्स कॉस्ट इज 35 लाख, सेल्स रेवेन्यू इज 1 करोड़ एंड 50 लाख। वी विल फर्स्ट फाइंड आउट द सेलिंग प्राइस। सो टू फर्स्ट फाइंड आउट द सेलिंग प्राइस वी शुड नो कि कितना रेवेन्यू उन्होंने जनरेट करना है। उन्होंने कहा कि हमें 1 करोड़ 50 लाख का रेवेन्यू उन्होंने जनरेट किया। सो इफ दिस इज द वैल्यू ऑफ द रेवेन्यू, देन वी हैव टू डिवाइड दिस वैल्यू ऑफ रेवेन्यू इनटू द नंबर ऑफ यूनिट्स जितने वो साल के अंदर प्रोड्यूस कर रहे हैं। सो वी नो द नंबर ऑफ यूनिट्स आर 3 लाख। सो यहाँ से आई कैन कैलकुलेट द सेलिंग प्राइस पर यूनिट। द सेलिंग प्राइस पर यूनिट कम्स आउट टू बी रुपीज 50, ठीक है। द नेक्स्ट फैक्टर वी वुड नीड टू फाइंड आउट द बीईपी इन टर्म्स ऑफ द नंबर ऑफ यूनिट्स वुड बी द वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट। द वेरिएबल कॉस्ट या एनुअल वेरिएबल कॉस्ट उन्होंने दिया हुआ है हमें यहाँ पे, दैट इज इक्वल टू 66 लाख रुपीज। सो आई नो दैट द वेरिएबल कॉस्ट कैन बी फाउंड आउट बाई यूजिंग द 66 लाख डिवाइडेड बाई the number of units produced annually, that is equal to 22 rupees. So हमारे पास दो चीज़ें आ गई, हमने जो find out करी, एक selling price per unit 50 rupees per unit and variable cost that is equal to 22 rupees per unit. Now after doing this, we will have to calculate the BEP in terms of the number of units. BEP in terms of the number of units is equal to the fixed cost by the contribution. The fixed cost कितना दिया हुआ आपको यहाँ पे? The fixed cost is 35 lakh. So 35 lakh को मेरे को divide करना पड़ेगा. The selling price per unit is 50 minus 22, which is the contribution for a unit product. So this equals BEP in terms of the number of units, ये आ गया हमारे पास 1,25,000 number of units. अगर आपको यहाँ पे BEP in terms of money calculate करना है तो आपको इसको multiply करना पड़ेगा selling price per unit which is equal to rupees 50 and फिर BEP in terms of rupees आपके पास answer आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब होएगा अगर मैंने इतने नंबर ऑफ यूनिट्स 1,25,000 नंबर ऑफ यूनिट्स को प्रोड्यूस करा था बीपी पॉइंट तक, तो मैंने इतना रेवेन्यू जनरेट कर लिया था इन टर्म्स ऑफ द बीपी रुपीस। नाउ वी हैव द वैल्यू फॉर द बीपी यूनिट्स व्हिच इज इक्वल टू 1,25,000। अब यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट को कंसिडर करके चलते हैं। नाउ दिस फर्स्ट पॉइंट दैट वी आर कंसिडरिंग इज, ये कह रहा है फर्स्ट पॉइंट के अंदर, if the selling price per unit is rupees 40, then find out the effect on BEP. ठीक है, so first is break even point in terms of number of units. When हम इसको find out कर रहे थे, अब हमने यहाँ पे क्या करा, selling price के अंदर क्या फर्क आया, selling price original दिया हुआ था rupees 50 का, हमने find out कितना किया selling price, sorry assumption में कितना दिया हुआ है which is equal to rupees 40. ये दिया हमें assumption के अंदर, this is the assumption and this is the selling price which we found out by dividing the revenue, overall revenue by the number of units. 1 crore 50 lakh को 3 lakh के साथ जब हमने divide किया था तो हमने rupees 50 find out किया. अब हमने assumption के अंदर उसका selling price product का ड्रॉप कर दिया, 2 rupees 40 ले लिया। अब मेरे को अफेक्ट फाइंड आउट करना है कि सेंसिटिविटी अफेक्ट कितना चेंज होएगा। सो विल फाइंड अगेन द बीएपी इन टर्म्स ऑफ द नंबर ऑफ यूनिट्स व्हिच वुड बी इक्वल टू 35 लाख जो कि फिक्स कॉस्ट था डिवाइडेड बाय रुपीज 40। अब मैं यहाँ पे रुपीज 40 यूज करूंगा,
सो यहाँ पे भी मैं बीएपी इन टर्म्स ऑफ द नंबर ऑफ यूनिट्स फाइंड आउट कर रहा हूँ. सो ₹40 माइनस द वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट, एंड इसका जो आंसर आया दैट कम्स आउट टू बी इक्वल टू 1,94,444 यूनिट्स. इसका मतलब क्या हुआ? एनीबडी हु इज ऑनलाइन कैन एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ व्हाट हैज जस्ट हैपेंड व्हेन आई हैव ड्रॉप द सेलिंग प्राइस पर यूनिट इक्वल टू ₹40 विद इन अर्लियर सेलिंग प्राइस ऑफ ₹50, एंड यहाँ पे बीईपी के नंबर ऑफ यूनिट्स इंक्रीज कर गए, एंड ओरिजिनल जो बीईपी के नंबर ऑफ यूनिट्स आ रहे थे जब हमने ₹50 का यूज किया तो यहाँ पे 125 यूनिट्स आए थे, 125,000 यूनिट्स. मेरे को कोई बता सकता है यहाँ पे, एनीबडी हु कैन एक्सप्लेन यहाँ पे इतना डिफरेंस क्यों आया बीईपी के नंबर ऑफ यूनिट्स के अंदर? एक्सप्लेन, दिस इज अ वेरी सिंपल एक्सप्लेनेशन. आप मेरे को एक्सप्लेन करो कि बीपी के नंबर ऑफ यूनिट्स क्यों बढ़े यहाँ पे व्हेन आई रिड्यूस द सेलिंग प्राइस टू 40, और जब मैं सेलिंग प्राइस 50 का यूज कर रहा था तो बीपी के नंबर ऑफ यूनिट्स कम थे. मेरे को कोई बताओ कि डिफरेंस क्यों आया यहाँ पे? बहुत सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है. अगर आप प्रोसेस को फॉलो कर रहे हो शुरू से लेके अभी तक इन टर्म्स ऑफ फाइंडिंग द बीपी, देन यू कैन वेरी सिंपली एक्सप्लेन कि ये डिफरेंस जो आ रहा है बिटवीन द टू वैल्यूज ये क्यों आया है. इसकी अजम्पशन लेके चल रहे हैं जहाँ पे हमने फिक्स कॉस्ट को इंक्रीज कर दिया 40 लाख तक, बट जो गिवन कॉस्ट थी दैट वाज 35 लाख, एंड जो कॉस्ट को हमने इंक्रीज करा वो कर दिया 40 लाख. तो इसका बीपी जो आपका सेंसिटिविटी मेजरर है इस पर क्या इफेक्ट आएगा? तो फॉर्मूला के अंदर जो आपका बीपी का फॉर्मूला है उसके अंदर आप फिक्स कॉस्ट की वैल्यू को चेंज कर दोगे. सो बीपी के फॉर्मूला के अंदर क्या है, फिक्स कॉस्ट पहले मैंने कितनी यूज करी थी 35 लाख, यहाँ पे मैं यूज करूंगा 40 लाख, एंड आई टेक द ओरिजिनल सेलिंग प्राइस विच इज ₹50 माइनस 22, एंड दिस कम्स आउट टू बी, अब यहाँ पे बीपी के नंबर ऑफ यूनिट्स कितने हुए, 142,857. पहले कितने आए थे जब हमने ओरिजिनल फिक्स्ड कॉस्ट यूज किया था 35 लाख का? तो वहां पे नंबर ऑफ यूनिट्स थे 1,25,000, और यहाँ पे नंबर ऑफ यूनिट्स की वैल्यू जो है वो इंक्रीज करके दोबारा से. तो मेरे को ये बताना है आपने सेंसिटिविटी एनालिसिस के अंदर मैं अगर फिक्स कॉस्ट की वैल्यू को इंक्रीज कर रहा हूँ तो बीपी के नंबर ऑफ यूनिट्स 142,857 आंसर आया, तो विद द ओरिजिनल इट वाज 1,25,000 इफ द बीपी वैल्यू वाज 35 लाख, 40 लाख से कम थी अगर. तो मेरे को ये सेकंड आंसर आपने देना है कि इसके नंबर ऑफ यूनिट्स फिर से इंक्रीज क्यों हुए और इससे क्या अफेक्ट हो रहा है उस चीज पे. थर्ड, वी आर गोइंग टू इंक्रीज द वेरिएबल कॉस्ट विच इज 66 लाख, जो हमने यूज करी थी उसको हमने 10% से इंक्रीज करना है. सो अगर मैं 10% से इंक्रीज कर रहा हूँ वेरिएबल कॉस्ट को तो वहां से क्या रिजल्ट निकलेगा? ये वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट को इंक्रीज करना है अपने 10% के साथ, तो वहां से क्या रिजल्ट निकलेगा? अगर मैं 10% लूँ 22 का, इट बिकम्स इक्वल टू 2.2. सो इफ आई ऐड 2.2 इनटू 22 रुपीस, इट इज इक्वल टू 24.2 रुपीस. सो विल टेक द वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट विच इज इंक्रीज बाय 10% इनटू द बीपी यूनिट्स. तो इस फॉर्मूला के अंदर, सेम फॉर्मूला के अंदर ओरिजिनल जो फिक्स कॉस्ट दिया हुआ है आपको 35 लाख रुपीज का, उसके साथ अगर आप लेके इसको 50 माइनस 24.2 करोगे तो यू गेट सम वैल्यू फॉर द बीएपी नंबर ऑफ यूनिट्स. एंड इफ यू सी दिस वैल्यू इज ऑल्सो देन इंक्रीज बाय सम नंबर, एंड द वैल्यू इज 135,659 यूनिट्स. तो ये वैल्यूज इंक्रीज क्यों कर रही है नंबर ऑफ यूनिट्स की? तीनों केसेस में हमने देखा कि ओरिजिनल वैल्यू जो यूनिट का 125,000 था, अगर मैंने इसका सेलिंग प्राइस कम किया तो बीपी बढ़ गया नंबर ऑफ यूनिट्स के साथ. अगर मैं उसका फिक्स कॉस्ट इंक्रीज कर रहा हूँ एनुअल फिक्स कॉस्ट को जो कि 35 लाख था, 240 लाख किया तो भी बीपी का नंबर ऑफ यूनिट इंक्रीज हो गया. अगर वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट को मैंने 10% के साथ इंक्रीज किया तो भी बीपी नंबर ऑफ यूनिट्स हैं जो वो इंक्रीज हो रहे हैं. सो
इससे आप क्या चीज ऑब्जर्व कर रहे हो, इससे इससे क्या आंसर्स मिल रहे हैं आपको। नेक्स्ट आई एम गोइंग टू द टॉपिक ऑफ डिसीजन ट्री एनालिसिस। सो दिस डिसीजन ट्री एनालिसिस इज एक्चुअली अ ग्राफिकल टेक्निक। आप पेपर के ऊपर ड्राइंग की फॉर्म में बनाओगे इसको एंड दिस कैन बी यूज्ड फॉर एनालाइजिंग द प्रोज एंड कॉन्स ऑफ द नंबर ऑफ डिसीजंस दैट आई मेक ऑन अ प्रोजेक्ट। अगर मेरे को एक अच्छा प्रोजेक्ट चूज करना है उसके ऊपर बेस्ट पॉसिबल बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन क्या मैं इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ, सो उसके मैं डिसीजंस को प्रोज एंड कॉन्स के तौर पे वे करूँगा। सो फॉर द रियल लाइफ सिचुएशंस अगर मैं बिजनेस डिसीजन देना चाहूँ अंडर सर्टेन कंडीशंस ऑफ द अनसर्टेनिटी, फॉर एग्जाम्पल मैंने लास्ट टाइम भी बताया था अगर मेरे को कहीं पे इन्वेस्टमेंट करनी है, इफ इट इज अ लार्ज साइज प्लांट के अंदर इन्वेस्ट करूँ या छोटे प्लांट के अंदर इन्वेस्ट करूँ, अगर मेरे को एक नया बिजनेस खोलना है तो मैं अपने गुड्स प्रोड्यूस करना शुरू करूँ बाहर से मंगाऊँ के एग्जिस्टिंग कंपनी से मैं गुड्स को खरीदूँ। तो इस तरह के डिसीजंस को आप डिसीजन थ्योरी से सॉर्ट आउट या सॉल्व कर सकते हो। तो डिसीजन ट्री बनाया जाता है इसके लिए। अगर आपने कहीं पे कभी क्रिटिकल पाथ मेथड या बनाया होगा उसमें नेटवर्क डायग्राम्स बनाते हैं तो इसमें भी डायग्राम्स बनते हैं। दो तरह की नोड्स बनती हैं इसके अंदर विद द डिफरेंट ब्रांचेस। सो दीज नोड्स एंड ब्रांचेस आर इन द शेप ऑफ लाइक दिस विच इज गिवन इन द डायग्राम। देर इज अ डिसीजन पॉइंट एंड देर इज अ चांस पॉइंट। द डिसीजन पॉइंट इज shown drawn with the help of a square and the chance node is taken in the form of a circle and the chance node represents the results of a decision. After taking the chance node, it actually tells us the result in the form of the expected monetary value. EMV ke form mein ye aapko result degi. एंड ई एम वीज आर फाउंड एज द ऑल्टरनेट डिसीजन, जो एक अच्छा डिसीजन होता है विच इज देन मार्क्ड ऑन द चांस नोड। सो ये जो डिसीजन पॉइंट है ये आपका यहाँ से स्टार्ट हुआ। इसके अंदर एग्जाम्पल यह कि अगर हमने एक नया प्रोडक्ट मार्केट के अंदर लॉन्च करना है सो ये आपका एक डिसीजन पॉइंट था। अब ये नया प्रोडक्ट लॉन्च करने के लिए मैंने अपनी ब्रांचेस निकाली तो मेरे पास दो चॉइसेस हैं, दो चांसेस हैं। दो चांसेस क्या हैं कि क्या मैं उस प्रोडक्ट को बाहर से इंपोर्ट करूं या उस प्रोडक्ट के लिए अपना एक नया मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाऊं। सो इस चांस नोड में से दो डिसीजन में से मेरे लिए बेस्ट पॉसिबल डिसीजन क्या है, बेस्ट पॉसिबल डिसीजन को फाइंड आउट करने के लिए मैं ईएमवी को एक्सपेक्टेड मॉनिटरी वैल्यू को कैलकुलेट करता हूँ। ये एक्सपेक्टेड मॉनिटरी वैल्यू कैलकुलेट की जाती है ऑन द बेसिस ऑफ द प्रोबेबिलिटीज ऑफ हैपनिंग probabilities of occurrence in the business. इसके लिए we will take an example and इसके अंदर यहाँ पे हम जहाँ पे decision node के साथ branch निकाल के इसको find out करते हैं in the form of the result. So this circle is the presentation of the chance node and यहाँ पे हम EMV की value को mark करते हैं. This is from the chance node 1. एंड सिमिलरली जैसे ई एम वी यहाँ पे लिखे मैंने, ई एम वी इज इक्वल टू चांस नोट टू यहाँ पे हम मैंशन करेंगे एंड द वैल्यूज देन आर रिटन इन साइड द चांस नोट। तो यहाँ पे हम एक इन्वर्टेड ट्राइंगल बनाते हैं, उल्टा ट्राइंगल बनाया जाता है एंड इन्वर्टेड ट्राइंगल के साथ वी विल सो एक डिसीजन बॉक्स है, डिसीजन नोड है, दो ब्रांचेस निकालेंगे यहाँ से एंड देन एट द चांस नोड इन्वर्टेड ट्राइंगल्स के अंदर वी विल एक्चुअली राइट द ईएमवी वैल्यू। चांस नोड के अंदर ऊपर इन्वर्टेड ट्राइंगल के साथ वी विल राइट द एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू, ईएमवी वैल्यू इनसाइड द इन्वर्टेड ट्राइंगल। सो इस तरह से डिसीजन डायग्राम्स के अंदर विल टेक एन एग्जाम्पल वेयर देयर इज अ प्रोडक्ट and this product has an expected return of rupees 2 lakh with high demand
एवरेज डिमांड के साथ एक्सपेक्टेड रिटर्न इसकी 1,50,000 है एंड लो डिमांड के साथ इसकी एक्सपेक्टेड रिटर्न 50,000 है। बट यहाँ पे ये भी कहा गया है कि इस प्रोडक्ट के अंदर अगर मैं गवर्नमेंट गारंटेड सिक्योरिटीज या गवर्नमेंट पॉलिसीज के अंदर इन्वेस्ट करूंगा पैसा, तो वहां से ये चांसेस रहते हैं, प्रोबेबिलिटी रहती है 1 की। तो प्रोबेबिलिटी फैक्टर इज लाइज बिटवीन 0 to 1, एंड अगर 1 प्रोबेबिलिटी फैक्टर है इट मीन्स देर इज 100% गारंटी और चांस दैट जितना इन्वेस्टमेंट मैं गवर्नमेंट गारंटेड सिक्योरिटीज के अंदर लगाऊंगा उतना पैसा अश्योर्ड है एंड गारंटी है कि वो पैसा सारा मेरा रिटर्न की फॉर्म में वापस आएगा। अगर मैं 1,00,000 रुपीज इन्वेस्ट करूंगा तो 1,00,000 रुपीज की गारंटी है कि वो वापस आएंगे। सो द प्रोबेबिलिटी ऑफ इन्वेस्टिंग इन टू द गवर्नमेंट गारंटेड सिक्योरिटी इज 1, बट इफ आई विल इन्वेस्ट माई मनी विद द प्राइवेट कंपनी और कंज्यूमर गुड्स मैन्युफैक्चरिंग प्लांट प्राइवेट कंपनी है जो, तो वहां पे अगर मैं पैसा लगा रहा हूँ, अगर मेरे प्रोडक्ट की हाई डिमांड एवरेज डिमांड लो डिमांड की स्केलिंग हो गई और वहां से प्रोबेबिलिटीज मैं फाइंड आउट कर लेता हूँ कि हाई डिमांड है तो प्रोबेबिलिटी है कि मेरा इतना पैसा वापस आएगा, एवरेज डिमांड है तो इतना पैसा वापस आएगा, लो डिमांड है तो प्रोबेबिलिटी है 0.2 की एंड पैसा मेरा 50,000 रुपीज वापस आएगा। तो अगर आपको EMV की वैल्यू फाइंड आउट करनी है इस केस में, तो वी कैन से दैट टू फाइंड आउट द EMV यू हैव टू मल्टीप्लाई द probabilities of occurrence with the expected return. तो इसके लिए मैंने जो solution find out करना है decision tree के form के अंदर, you will find the decision point. Then you will say you have two conclusions, either investing in the government securities, or second branch would say that you have to invest in a private company. So with this, at the end of the branches, I'll made 2 chance nodes in the form of circle. And at the chance node 1, I will assume that the probability for investing in the government securities is 1, means 100% money return with the investment of rupees 1,00,000 rupees. Mereko 1,00,000 rupees hi milenge wapas. But at the chance node 2, there are 3 probabilities with high demand, medium demand, and low demand, and probabilities of 0.5. 0.3 and 0.2. 0.5 वाली probability आती है कि आपको expected return 2,00,000 rupees मिलेंगे, and so I have to multiply the 2,00,000 rupees with 0.5 probability, sum up it with return on the medium demand, average demand or the medium demand. मेरे पास है 1,00,000 and 50,000 rupees, तो 1,50,000 को मैं probability factor 3 के साथ multiply करूँगा, sum up with 0.2 into 50,000 rupees जो कि low demand की probability है। इन दोनों का sum करके जो मेरे पास end result आएगा, उसके अंदर मेरे को cost comparison करनी है कि government policy जो मेरे को कह रही है 1,00,000 की investment करनी है और उसपे मेरे को 1,00,000 रुपए वापस मिलेंगे, और यहाँ पे मेरे पास 3 तरह के demands हैं, जितनी मैं investment कर रहा हूँ probabilities के साथ जो पैसा मेरे को वापस दे रहे हैं, तो अगर इसका रिजल्ट यहाँ पे आ रहा है आपके पास 1,55,000 रुपीज, सो यहाँ पे 2 एमवी की वैल्यूज आ गई ईएमवी की, 1 is 1,50,000 रुपीज एंड द सेकंड वैल्यू इज 1,00,000 रुपीज। सो द कंक्लूजन इज विच एवर वैल्यू इज ग्रेटर, ईएमवी की वैल्यू जिस भी चांस नोड पे ज्यादा है, अगर चांस नोड 2 है यहाँ पे, the value of EMV at the chance node 2 is 1,55,000 rupees and chance node 1 is 1,00,000 rupees. So you have to choose the option 2, that is chance node 2, to start a new business venture. That is the higher value of 1,55,000 rupees as compared to the EMV of 1,00,000 rupees from the option 1. So, जहां पे EMV ज्यादा है आप वो वाली चांस नोड को लेके उसी डिसीजन के साथ उसको फॉलो अप करोगे। नेक्स्ट इज द नेक्स्ट एनालिसिस इज द लास्ट एनालिसिस दैट इज ऑफ कॉल्ड एज द स्वॉट एनालिसिस। स्वॉट एनालिसिस मैं आपको वर्बली एक्सप्लेन कर देता हूँ, अगर आप इसको गूगल पे या कहीं और सोर्स पे ढूंढोगे तो यू कैन इजिली फाइंड आउट दी स्वॉट एनालिसिस। द स्वॉट एनालिसिस इन द
analysis of the project is certainly tells you about the four main कह सकते हो parameters of the project, and these four parameters or the aspects in the project are the organization strength, organization की weakness, the opportunities from the organization and the threat to the organization. Company एक dynamic environment में रहती है तो उसके लिए उसको हमेशा vigil रहना पड़ता है. It always has to keep its vigil to ensure that its competitive position is maintained and improved so that it can exploit the situation for the profit. हमेशा profit के कितने जरिए या रास्ते निकलते हैं उनके लिए उसको regularly एक improvement policies के साथ या negotiations के साथ दूसरी companies के साथ competition के साथ चलना पड़ता है. So every organization that operates in an environment that is subject to the constant changes, hence हम ये कह सकते हैं कि एक changing environment के साथ कभी success की guarantee नहीं होती, but एक जो analysis हम करते हैं organizations का उससे हमें एक opportunity मिलती है कि हम organization की strength, उसकी weakness, opportunities and जो भी उसका strength threats आती हैं उसको हम analyze कर लें. तो इन सारे एस्पेक्ट्स के अंदर स्ट्रेंथ चाहे वीकनेसेस हैं चाहे अपॉर्चुनिटीज हैं चाहे वो थ्रेट्स हैं डिफरेंट टाइप ऑफ स्वॉट एनालिसिस के पॉइंट आते हैं एंड ये सारा कुछ हम इसके प्रोजेक्ट अप्रेजल के ऊपर भी लगाएंगे. सो points I can verbally discuss the points with you. The points are the location advantage of the organization. Agar pehle discuss kiya tha raw material wali location ke paas hai it's good for the company. Location of the end users, agar company jahan pe aap product ki usage ya selling sabse zyada ho rahi hai into the market, that is good. अच्छा गुडविल क्लाइंट्स के साथ रखना, कम से कम कैपिटल इन्वेस्टमेंट, गुड नेटवर्क ऑफ द डीलर्स एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स, क्वालिफाइड कमिटेड मोटिवेटेड एंड रिलायबल वर्कफोर्स, आपकी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द ह्यूमन रिसोर्सेज के अंदर क्वालिफाइड कमिटेड एंड मोटिवेटेड आ जाएंगे, टॉप मैनेजमेंट की टीम है. सो दीज आर द स्ट्रेंथ. वीकनेसेस के अंदर टेक्नोलॉजिकल वीकनेसेस आएंगी, रॉ मटेरियल नहीं मिल रहा, अच्छा मार्केट का प्राइस नहीं मिल रहा, अच्छी लोकेशन नहीं मिल रही, लेबर स्किल्ड नहीं मिल रही, लेबर की स्कार्सिटी है मार्केट के अंदर, लेबर महंगे रेट पे है. सो दीज आर द वीकनेसेस. अपॉर्चुनिटीज इज व्हेन रॉ मटेरियल्स का प्राइस गिर जाता है, रॉ मटेरियल्स आर अवेलेबल एट चीप प्राइसेस, देन when you are making the products, so there is a availability of the alternate raw materials leading to the increase in the demand. Whenever it is a demand increase, then you are easily able to find the raw materials, the alternate to raw materials. If there is scarcity, even if there is a scarcity of the raw materials, then you can find valuable alternate raw materials. Then the government are planning to withdraw the taxes on the new businesses, then there are chances then that the industries or organizations which were in edge with your product, which were a competition to your product, they may withdraw from the their line of activity. So these are the opportunities that we can find in the SWOT analysis. Basically it is just you know, taking care or assuming the different type of assumptions that you can use in your
the strength of your organization in the weaknesses and the opportunities and the threats could be कि जो आप बना रहे हो और जो दूसरी कंपनी बना रही है उसमें से दूसरी कंपनी या ज़्यादा सस्ते पे बेच रही है या ज़्यादा सस्ते पे रॉ मटेरियल लेके आ रही है कहीं ना कहीं से. देन जो आपको गवर्नमेंट इंसेंटिव देती है किस चीज़ पे, जैसे आपको नया वेंचर या नई इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए बिजली के खर्चे कम कर देती है फॉर द फर्स्ट ईयर, देन फॉर द सेकेंड ईयर थोड़ा और कम कर इंक्रीज करती है. That is, what we did was the controlled prices by the government. अगर वो आपको नहीं देती controlled prices, तो वहाँ से एक तरह का आपको threat हो जाता है कि government अपनी policies को withdraw करती है, जो raw material है वो और महंगा हो जाता है. Then there are more number of companies which are coming to provide you competition. Then anything if your food industry, anything in which you are involved and the government is very stringent about making the pollution control measures, so it is then a kind of a threat. And so there are different kind of decisions that you can take upon through the SWOT analysis. It actually tells you about the important points which are needed to be considered before taking an investment decision. So, ye SWOT analysis भी आपको include करना चाहिए into the project risk analysis.